উত্তর পূর্বাঞ্চলে প্রাণী সম্পদের ক্ষেত্রে সর্বাত্মক বিকাশ সংক্রান্ত শিলংয়ে আয়োজিত আজকের আলোচনার পর্বে যোগ দিলেন রাষ্ট্রের প্রাণিসম্পদ বিকাশ মন্ত্রী সুধাংশু দাস এতে অন্য গুরুত্বপূর্ণ অতিথিদের মধ্যে ছিলেন কেন্দ্রীয় মৎস্য প্রাণী সম্পদ ডিয়ারি বিকাশ ও পঞ্চায়েত রাজমন্ত্রী রাজীব রঞ্জন সিং রাজ্যের প্রাণিসম্পদ বিকাশ মন্ত্রী আলোচনায় অংশগ্রহণ করে ত্রিপুরায় এই ক্ষেত্রে বিভিন্ন সমস্যায় আলোকপাত করেন একই সঙ্গে ক্ষেত্রে রাজ্যের সুস্থায়ী বিকাশকে উজ্জীবিত করতে ভারত সরকারের সমর্থন ও সহায়তা সম্প্রসারণে আরও

ऐसे भी कुछ फार्मर्स है जो इस पूरे न्यूट्रिशन के लिए वो एफोर्ड नहीं कर पाते और स्टेट ऑफ स्पेशली स्टेट कॉल नॉर्थ ईस्टर्न रीजन क्योंकि हमारे पास हिली एरिया ज्यादा है मोर देन सिक्सटी परसेंट एरिया अंडर हिली एरिया और एडिस एरिया तो हम देखते हैं कि हमारे पास फोडर प्रोडक्शन का बहुत ही कम सोर्सिस है तो क्यों ना हम सीजीएम का जो रेट अभी कर रहे हैं आप 50% परसेंट सब्सिडी दे रहा है अगर आप इसको 100% परसेंट करेंगे तो हम लोग खुश होंगे लेकिन ये पॉसिबल अगर नहीं होगा फिर भी इसका रेट अगर आप एटलीस्ट सेवेंटी थर्टी करेंगे या फिर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए जैसे कि नाइन्टीज टू टेन रेशियो का हम हर चीज में हम डिमांड करते हैं तो क्यों ना नाइन्टीज टू टेन रेशियो में ये सीजीएम स्कीम को चालू किया जाए